आज मैंने लंच में बनाया है ये है काले चने की सब्ज़ी, ये ग्वारफली और आलू की सब्ज़ी है, ये राइस है, ये रोटी और ये मेरे घर का ही अचार है जो मैंने खुद बनाया है और ये दही है। रोज़ दिन में मैं दही भी लेती हूँ, आप चाहे तो नाइट में भी ले सकते हैं, मैं भी लेती हूँ मौसम के अकॉर्डिंग। ये मेरे आज का लंच है।